अगर आपके पास BS3 इंजन वाला बाइक है या फिर और भी ज़्यादा पुराना इंजन वाला बाइक है तो आप कैसे इसको इथेनॉल पेट्रोल से बचा सकते हैं। आपको सिंपली पेट्रोल पंप में जाना है, उनको पूछना है फ्यूल सिस्टम क्लीनर है ना नहीं है। अगर है तो आपको ये 80 से 100 रुपीज़ का मिल जाएगा 40 ml। इसके बाद आपको फुल टैंक पेट्रोल में इसको कर देना है। कुछ दिनों में आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।